विस्थापन प्रतिक्रिया विषय ये परीक्षा मु कौन नहीं ना आमर हाइड्रोक्लोरिक एसिड नहीं हाइड्रोक्लोरिक एसिड नहीं सहित हाइड्रोक्लोरिक एसिड सहित प्रतिक्रिया करने मुझे जिंक मेटाल सहित गोटे परीक्षा नली नहीं अच्छा ये परीक्षा करवा हाइड्रोजन गैसटा बाहर जो गैसटा बाहर से गैसटा हाइड्रोजन कि नुह ताको परीक्षा करने कौन नहीं गोटे दियासिल नहीं जो गैसटा बाहर जदि सी हाइड्रोजन गैस हो दियासिल मारला मैंने कौन हम से जल को आरंभ करवा हाँ प्रथम परीक्षा नली स्टार्ट कौन कली परीक्षा नली नहीं बर्तमान मुझे कौन करी पाखापाखि 10 ml हम कौन बनी हाइड्रोक्लोरिक एसिड को बोली परीक्षा नली परीक्षा नली पाखापाखि 10 ml हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड बर्तमान ये कौन पकेबी जिंक दाना पकेबी जिंक खंड पकेबी जिंक खंड पकेले ये जो नेली कौन हाइड्रोक्लोरिक एसिड संकेत कौन HCl जिंक दाना पकेले जिंक क्या विस्थापित कर हाइड्रोजन को विस्थापित करके ये कौन कर क्लोरीन सहित मिसिकी जिंक क्लोराइड सृष्टि कर देखा भितर कौन प्रतिक्रिया घटिकी कौन हो पॉप साउंड हो देखिए जलुचे तेणु बंद भी जलुची देख बंद कौन से भितर जलुची देखिपार तो तेणु यही कौन है आम कौन जाने जे जिंक दाना जिंक ग्रान्यूल गुड़ाक हाइड्रोक्लोरिक एसिड सहित प्रतिक्रिया कर कौन सृष्टि कले हाइड्रोजन गैस सृष्टि कला सहित जितक हाइड्रोजन गैस बाहर ताको प्रमाण करने कौन कली दियासिल मारा जलिबार लगे सहित कौन टॉप साउंड है एक्सपेरिमेंट हम कौन देखिले जे विस्थापन प्रतिक्रिया घटना क्या क्या मध्य जिंक आउ हाइड्रोक्लोरिक एसिड से प्रतिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस विस्थापित कला प्रतिक्रिया सरला पर देखिए प्रमाण कौन सृष्टि होते की प्रतिक्रिया कौन बात मान देखिए देखे हमारे देखे जी अरे जाने डिस्कशन प्रतिक्रिया दिली एपन किसी चली प्रतिक्रिया बुझे आईपन भी गैस बाहर नहीं हाँ
हाइड्रोजन गैस बाहर जीवो तापर कोन हबो जिंक क्लोराइड तैयार होला आमे एइथिले कोन देखो एटा कोन दियो अम्ल क्षार लवण रो भी गोटे एक्सपेरिमेंट केमिति आमे नेले कोन हबो अम्ल का सहित मिसिला धातु सह प्रतिक्रिया कला कोन सृष्टि करिवो लवण ओ ओजन गैस पड़ेगा जोटा रहा सीटा कौन हाइड्रोजन गैस पड़ेगा और रहा कौन जिंक क्लोराइड जिंक क्लोराइड कौन गोटे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन ता सहित कौन धातु सह अम्ल प्रतिक्रिया कर कौन सृष्टि कर लवण और ओजन गैस सृष्टि करे जो ओजन गैस बाहर आमको गैस देखिए तो कौन है पवन कला है प्रतिक्रिया घटला क्या भितर जिंक आउ हाइड्रोक्लोरिक समय लगे प्रतिक्रिया घटिया पको पको सागे सागे घटला कि समय रहा खाई पी प्रतिक्रिया जिंक जो अम्ल प्रतिक्रिया रिवर्स बहुत शीघ्र प्रतिक्रिया है प्रतिक्रिया तो सोडियम को जल